Hey guys, welcome back to my channel. I am your Angie. तो आज हैंग आउट विथ मॉम। आज मॉम के साथ निकली हूँ। तो फिर देखो हम लोग क्या करते हैं। तो आज हम जाएंगे, घूमने जाएंगे, कुछ शॉपिंग करेंगे, कुछ खाएंगे, सब कुछ करेंगे और आपको सब कुछ दिखाएंगे। इतने दिनों तक सब लोगों के साथ हैंग आउट हुआ है फ्रेंड्स। मास्कটা खोलो ना। ओह, এখানে क्यों नहीं আমি ছাড়া। हाँ, मास्क मेरे पास है, ये देखो मैंने खोल कर रखा है वीडियो बनाने के लिए। और मेरे आसपास भी कोई नहीं है इसीलिए मास्क खोल कर रखा है, अदरवाइज़ मैं मास्क पहन कर ही रहे। तो अभी पैदल जा रहे हैं, इसके बाद टोटो करेंगे, उसके बाद शॉपिंग करेंगे। ये देखो वो वाला रेस्टोरेंट एक ब्लॉक किया था, हैंग आउट विथ फ्रेंड्स फिश प्लैनेट पर। ये वाला वो रेस्टोरेंट है। और ये है हमारा जेएस कॉलेज, हमारा नहीं आई मीन कल्याणी का जेएस कॉलेज। दिखाती हूँ, ये है जेएस कॉलेज। लॉकडाउन की वजह से ये सब बंद है। मास्क लगाया हुआ है हम लोगों ने। हो गया, दिखाओ दिखाओ। अभी खाने जाएंगे। तो हम खाने जाएंगे, मास्क से बात खोलो। तो हम लोग बैठ चुके हैं खाने के लिए, भूख भी लगी है। ये देखो सैनिटाइज़र निकालने में व्यस्त हो गई है ये मम्मी। तो आ गया बिरयानी, देखो खाने भी लग गई है। हाँ खाओ खाओ, अच्छे से खाओ। Cheers.
खा लेते हैं, उसके बाद मिलेंगे। तो अभी खाना हो गया, बिरयानी खाना हो गया, अभी घर जाएंगे। फीलिंग टायर्ड थोड़ा सा, तो घर चलते हैं। तो अभी टोटो से जाएंगे घर जाने का वक्त, तो फिर घर जाके बात करेंगे। तो घर पर आ गई हूँ, थोड़ा सा पैदल चलना पड़ेगा, सामने ही है। सॉरी पूरा शॉपिंग नहीं दिखा पाई, क्योंकि एक बार शॉपिंग करने लग जाती हूँ तो सब कुछ भूल जाती हूँ। कोई बात नहीं, यही थोड़ी आखिरी था। इसके बाद जब भी जाएंगे शॉपिंग पर सब कुछ दिखाएंगे, मतलब कहाँ से ख़रीदते हैं, कितने दाम में ख़रीदते हैं, सब कुछ। घर पर आ गई हूँ, भैया अभी तक दरवाज़ा नहीं खोला, अभी खोल लिया, ये देखो खोल दिया। अभी घर पर जाएंगे, थोड़ा सा फ्रेश होंगे, फिर रेस्ट करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे